to discuss about the another very important topic, error analysis. It's also very important, like as dimensions और इससे भी questions constants में आने के chances रहते हैं. कहाँ गलतियाँ हो सकती हैं measurement में, वो हम लोग discuss करेंगे. तो बहुत ही अच्छा chapter है. तो first we discuss about the significant figures, the digits that are reliable plus one और first uncertain digit known as significant figures. Digits that are reliable plus first uncertain digit known as significant figures. Or those digits in which we are having confidence known as significant figures. Rules हैं इनके. उन rules के अंदर हम लोग measure किया करते हैं significant figures. तो रूल वन, फर्स्ट रूल, ऑल नॉन जीरो डिजिट्स आर सिग्निफिकेंट. ऑल नॉन जीरो डिजिट्स आर सिग्निफिकेंट. 1, 2, 3, 4. रूल टू, जीरो अकरिंग इन बिटवीन टू non-zero digits become significant. Zero occurring in between two non-zero digits become significant. 1, 2, 3, 4, 5. Rule 3. Zero after non-zero digits never be significant. One, but if it is measured, the value becomes significant. If it is measured, value it becomes significant. So this three, okay? Unmeasured value to count nahi hoge, measured value to count ho jayenge. Rule 4. जीरो जस्ट बिफोर और जस्ट आफ्टर ऑफ डेसिमल पॉइंट नेवर बी सिग्निफिकेंट. 0.00325 ओनली थ्री सिग्निफिकेंट फिगर. जीरो जस्ट बिफोर एंड जस्ट आफ्टर ऑफ द डेसिमल पॉइंट नेवर बी सिग्निफिकेंट. बट इफ इट इज फॉलोड बाय नॉन जीरो डिजिट बिकम सिग्निफिकेंट. 0.00325 become significant. Or 1.00 become significant. Next rule. Now, if we change the unit system, no effect on the significant figure. 1 to 5 gram, there are only three significant figures. 0.125 kilogram, again three. So if we change the unit, no effect on the significant figures. Even if you increase the power, no effect on the significant figure. The significant figures remains unaffected if you change the unit system or if you write down 10 into power something. So these are the rules of the significant figures. Is it clear? Now discuss about the rounding off. Discuss about the rounding off. Rounding off. तो कुछ एक rules होंगे. Rule one, if drop digit more than 5,
precedent is it raised by human? If drop digit more than 5, precedent is it raised by 1. Rule 2. If drop digit less than 5, precedent digit remains unchanged. 2.34. So it is 2.3. Rule 3. If drop digit is 5 and followed by 0, then we have to check the nature of the preceding digit. If it is odd, preceding digit raised by 1, and if it is even, no effect. 2.350. Now here, preceding digit is odd, so it becomes 2.4. 2.250, it will be 2.2. Remains unchanged. No effect. Now, if drop digit is 5, followed by other than 0, then preceding digit raised by 1. 2.551 or 2.451, it becomes 2.5. Followed by other than 0, then preceding digit raised by 1. So these are the rounding off. So इनको हम क्यों पढ़ा रहे हैं वो जानो. एक example लेके चल रहे हैं. उससे आपको clear होगा कि what the importance of rounding off and significant figures. तो हम subtraction लेके चल रहे हैं. और हमें सबट्रैक्ट करना है 2.54 इनटू 10 टू द पावर 4 माइनस 1.123 10 टू द पावर 2. ये हमें सबट्रैक्ट करना है. यस, तो 5 करना है और हमें ये सबट्रैक्ट करना है इसमें से. ठीक है, दो कैसे करेंगे? 2.54 10 to the power 5, इसको भी इसी के पावर में कन्वर्ट करो. तो 1 पॉइंट ये है, तो 0.00123 10 to the power 5 हो गया. ठीक, अब इसे सॉल्व करना है. तो इसको हम लोग ऐसे दे सकते हैं 10 to the power 5, 0.00123, 10 to the power 5. अब इसको सब्ट्रैक्ट करें, 7 आ गया, 7, 8, 3, 5, 2, into 10 to the power 5 आ गया. एडिशन और सब्ट्रैक्शन में रूल क्या बनेगा? योर आंसर शुड बी इन लीस्ट डेसिमल, इन लीस्ट डेसिमल प्लेसेस. इन केस ऑफ एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन योर आंसर शुड बी इन लीस्ट डेसिमल प्लेसेस. नाउ अब इसको राउंडिंग ऑफ कर रहे हैं. हमें आंसर डेसिमल के दो डिजिट तक चाहिए होगा, डेसिमल के दो डिजिट तक. तो राउंडिंग ऑफ करते आएंगे, यहां कितना आ जाएगा? क्या आंसर मिला? 2.54 10 to the power 5. आप देखो ये अमाउंट और ये अमाउंट सेम हो गए, जबकि इसमें से इतना अमाउंट सब्ट्रैक्ट कर दिया, फिर भी मेन वैल्यू पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ा, बिकॉज हियर वी यूज राउंडिंग ऑफ एंड सिग्निफिकेंट फिगर्स. सो दैट द इंपॉर्टेंस ऑफ द सिग्निफिकेंट फिगर एंड राउंडिंग ऑफ, क्योंकि इसके कंपैरिजन ये वैल्यू बहुत छोटी थी, नेग्लिजिबल हो गई, राउंडिंग ऑफ हो गई, इसलिए चेंज नहीं हुआ. इज इट क्लियर? तो
तो ये इम्पोर्टेंस थी सिग्निफिकेंट फिगर एंड राउंडिंग ऑफ की। और अब लेके चल रहे हम लोग टाइप्स ऑफ एरर लेके चल रहे हैं, कितने तरह की गलतियां हो सकती हैं ये डिस्कस कर रहे हैं। टाइप्स ऑफ एरर, तो फर्स्ट एरर भी लेके चल रहे हैं हम लोग सिस्टमैटिक एरर। सिस्टमैटिक एरर ड्यू टू नॉन कॉजेस, एरर ड्यू टू नॉन कॉजेस नॉन एज सिस्टमैटिक एरर। और नॉन कॉजेस क्या क्या होंगे वो डिस्कस करते हैं वन बाय वन। तो पहला जो नॉन कॉज होगा इंस्ट्रूमेंटल एरर होगा, बेसिकली इट इज बेस्ड ऑन जीरो एरर। इंस्ट्रूमेंट में कोई कमी है, कैलिब्रेशन एरर भी बोलते हैं उसको। कई बार तुमने देखा होगा वोल्टमीटर एमीटर में पॉइंटर जीरो पर कॉइंसाइड नहीं करता तो उसमें एरर हो गया, दिस एरर नोन एज जीरो एरर। अगर पॉइंटर जीरो से कॉइंसाइड कर रहा है तो कोई जीरो एरर नहीं होगी, और अगर आगे पीछे है तो एरर है। इंस्ट्रूमेंट में एरर आ गई, क्यों आई? जीरो एरर के कारण। अब उससे आप जो भी मेजर करेंगे, जैसे फॉर एग्जाम्पल यहां जीरो हो रहा है, कई बार क्या होता है पॉइंटर यहां कहीं होता है, होना जीरो पे चाहिए जब आप करंट पास नहीं कर रहे हो, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि वो आगे पीछे होता है। और अगर आपने वो काउंट नहीं किया तो जो भी आप मेजर करेंगे सारे का सारा रॉन्ग हो जाएगा, दैट इज द इंस्ट्रूमेंटल एरर। क्लियर? सेकेंड इसमें कॉज होगा पर्सनल एरर। ऑब्जर्वर डजंट नो हाउ टू हैंडल द इंस्ट्रूमेंट, ऑब्जर्वर को नहीं पता है कि उस इंस्ट्रूमेंट को कैसे हैंडल करना है। पहली बार आप लैब में जाओ, मान लो आप इंजीनियरिंग लैब में चले गए और हो आप 11th क्लास के स्टूडेंट, और आपसे कहते जाओ ये जाइए लैब में, मैकेनिक्स की लैब में चले गए, मैकेनिकल इंजीनियरिंग की लैब में चले गए, आप जैसे मन में वैसे इंस्ट्रूमेंट को हैंडल करोगे तो हैंडलिंग गलत हो सकती है। तो आप जानबूझ के तो नहीं कर रहे हो, आपको तो पता ही नहीं है कैसे हैंडल करना है, तो उस टाइम जो एरर आएगी दैट इज नोन एज पर्सनल एरर, यू डोंट नो। एग्जांपल के तौर पर अगर किसी छोटे से बच्चे को थर्मामीटर फाड़ा दो, जबकि आपको पता है थर्मामीटर जो आप मर्करी बल्ब लगता है वहां से नहीं फाड़ते, ऐसे देखते हैं ऐसे या ऐसे देखेंगे, ऐसे यूं देखेंगे। अब छोटे बच्चे को थर्मामीटर ले गया और खोल के देखा तो वो ऐसे पकड़ेगा यूं पकड़ लेगा तो रीडिंग गलत होगी, वो जानबूझ के थोड़ी कर रहा है, उसको नहीं पता है, दैट इज नॉट ए पर्सनल एरर। थर्ड होगी एरर ड्यू टू इम्परफेक्शन, एरर ड्यू टू इम्परफेक्शन, परफेक्शन नहीं। कई बार आपने देखा हो कोई चीज मेजर नहीं कर पा रहे तो नेग्लिजिबल कर देते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल फ्रिक्शनलेस सरफेस, वी एज्यूम दैट द पुली इज फ्रिक्शनलेस, क्वाइट इम्पॉसिबल, फ्रिक्शनलेस तो हो ही नहीं सकती, लेकिन हम लोग कई बार एज्यूम कर लेते हैं। सपोज इट इज अ परफेक्टली रिजिड बॉडी, परफेक्टली इंसुलेटेड, परफेक्ट कंडक्टर, क्वाइट इम्पॉसिबल, तो हम लोग एज्यूम करते रहते हैं, उससे जो एरर बनेगी दैट इज नोन एज एरर ड्यू टू इम्परफेक्शन। फोर्थ एरर ड्यू टू एक्सटर्नल कॉजेस,
error due to external causes. It is due to change in weather, sudden decrease in temperature, or sudden decrease in pressure. उससे जो error आई थी, that is known as error due to external causes. बहुत सारे experiment हुआ करते हैं, जो particular temperature पे depend हुआ करते हैं, particular pressure पे depend किया करते हैं, और अगर pressure या temperature change हो गया, तो आप तो reading ले रहे हो पुराने वाले pressure और temperature पर, और अगर reading change हो चुकी हैं, अगर outer reading change होगी, मतलब atmospheric के कारण जो प्रेशर और टेम्परेचर चेंज हुआ है उससे जो गलतियां आई दैट इज नोन एज एरर ड्यू टू एक्सटर्नल कॉसेस. क्लियर? तो फर्स्ट एरर डिस्कस किया हमने, दैट इज सिस्टमैटिक एरर. और अब सेकंड एरर लेके चल रहे हैं हम लोग, रैंडम एरर. Random error, error due to unknown causes, cause ही नहीं पता है, इसलिए इसका दूसरा नाम है chance error. Chance की बात है, error आ जाए, chance की बात है, error न भी है, that is known as random error. Error due to unknown causes, known as random error. And we can minimize random error by taking number of readings, and then mean. Like A1 plus A2 plus A3 plus A4 plus A5 divided by 5. जो वैल्यू आएगी वो उसमें एरर काफी कम हो जाएगी. तो वी कैन मिनिमाइज द रैंडम एरर बाई टेकिंग नंबर ऑफ रीडिंग एंड देन टेक मीन. ओके, नेक्स्ट एरर इज ग्रॉस एरर. ग्रॉस एरर. And this error is due to carelessness of the observer. Observer बहुत careless है. उससे जो गलतियाँ होंगी, that is known as gross error. For example, आपका अगर मन नहीं है practical करने का और teacher जबरदस्ती आपको lab में लेके जा रहा है, नहीं, और आप कह रहे हो नहीं मुझे games के लिए दे दो, period sir, बहुत दिन हो गए sir, और teacher लेके गया आपको lab, आपका मन है नहीं, और जो बच्चे आगे बैठे हुए उनकी तो मजबूरी है प्रैक्टिकल करने की, जो पीछे बैक बेंचर उन्हें कोई दिक्कत ही नहीं. फिर आपको पता है कि ग्रुप में एक्सपेरिमेंट डिवाइड किए जाते हैं, आपने अपने तीन दोस्त रख कर लिए और प्रैक्टिकल के पीछे वाले लाइन में खड़े हो गए, टीचर समझा रहा है आपको मतलब ही नहीं, अपनी बातें कर रहे हैं और रॉन्ग हैंडलिंग कर रहे हैं, पढ़ना ऐसे ही कोई ऐसे पकड़ रहा है, कोई ऐसे पकड़ रहा है, उसको नट बोल्ट ढीला कर रहा है, कोई टाइट कर रहा है, टीचर कह रहा है कि इतना टाइट मत कर देना कि आवाज आ जाए, फुल टाइट कर दे रहे हो उसको. तो एक तो ये रॉन्ग हैंडलिंग हो गई, और ये जानबूझ के हो रही है, आपको पता था, आपको पता है कैसे हैंडल होना चाहिए, टीचर बता रहा है लेकिन आप जानबूझ के गलत हैंडलिंग कर रहे हैं, रॉन्ग हैंडलिंग, रॉन्ग रीडिंग. आप ऐसे पढ़ रहे हो, यूं वर्टिकली यूं पढ़ना चाहिए और आप ऐसे पढ़ रहे हो, तो उससे गलती होगी, तो रॉन्ग रीडिंग होगी. आपने जैसा रीड किया, लिखने वाले चूंकि तीनों ही बातें कर रहे थे, तीसरे ने गलत लिख लिया. फॉर एग्जाम्पल आपने पढ़ा 2.45, जो बहुत करेक्ट नहीं है लेकिन आपने पढ़ा, और आपने दोस्त से कहा लिख ले भाई 2.45, और उसने क्या लिखा 2.5. रॉन्ग हैंडलिंग, रॉन्ग रीडिंग, रॉन्ग राइटिंग, दीज आर मेन फैक्टर ऑफ ग्रॉस एरर. और ग्रॉस एरर हम लोग मिनिमाइज कर सकते हैं केयरफुल होके, और केयरफुली काम करेंगे तो ग्रॉस एरर मिनिमाइज हो सकती है. और नेक्स्ट एरर लेके चल रहे हैं हम लोग, एब्सोल्यूट एरर. एब्सोल्यूट एरर, इट इज अ डिफरेंस बिटवीन ट्रू वैल्यू टू द मेजर्ड वैल्यू. लेकिन हमें हर एक ट्रू वैल्यू तो पता नहीं होगी, तो क्या करेंगे, मीन लेंगे.
जो मीन आएगा इट ट्रीटेड एज अ ट्रू वैल्यू. लाइक आपने थ्री रीडिंग्स ली, ए वन प्लस ए टू प्लस ए थ्री डिवाइड बाई थ्री, इट ट्रीटेड एज अ ट्रू वैल्यू. तो कैसे निकालेंगे हम लोग एब्सोल्यूट एरर? डेल्टा ए वन इक्वल्स ए माइनस ए, डेल्टा ए टू इक्वल्स ए माइनस ए टू, डेल्टा ए थ्री इक्वल्स ए माइनस ए थ्री. ये हो गया एब्सोल्यूट एरर इन रीडिंग वन, एब्सोल्यूट एरर इन टू, एब्सोल्यूट एरर इन थ्री. ट्रू वैल्यू टू द मेजर्ड वैल्यू. डिफरेंस बिटवीन ट्रू वैल्यू टू द मेजर्ड वैल्यू नोन एज एब्सोल्यूट एरर. तो ये एब्सोल्यूट एरर बन गया. ठीक है, प्लस माइनस हम लोग लेके चल सकते हैं क्योंकि कम और ज्यादा हो सकता है, प्लस माइनस लगा सकते हैं ना. और अब लेके चल रहे हम लोग नेक्स्ट एरर, दैट इज मीन एब्सोल्यूट एरर. मीन एब्सोल्यूट एरर, जो एब्सोल्यूट एरर आई उसका भी मीन ले. That is known as mean absolute error. Clear? Now, next error is, that is relative error. Relative error. Relative error means it is the ratio of mean absolute error to the mean value. Mean absolute error to the mean value. It is known as relative error. Or absolute error to the measured value. Ye bhi sahi hogi. Clear? That is known as relative error. It is the ratio of mean absolute error to the mean value. Next, percentage error. If relative error multiply by 100, if relative error multiply by 100, it become percentage error. It is that percentage. If relative error multiply by 100, it become percentage error. So these are the types of error. First, systematic error, error due to known causes. A random error, error due to unknown causes. Gross error, error due to carelessness of the observer. Absolute error, difference between true value to the measured value. And the mean absolute error, mean of the absolute values. Relative error is the ratio of mean absolute error to the mean value. It is also known as fractional error. And last one is the percentage error. If relative error or fractional error multiply 100, it become percentage error. Okay, next video mein hum log inke upar numericals leke chalenge. Okay.